الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وقال تعالى والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم صدق الله العلي العظيم قابل صد احترام معزز سامعین, ہم جانتے ہیں کہ ظہر بعد کے مجلس ذکر کی مجلس ہوتی ہے. ذکر تذکرہ دنیا کا نہیں بلکہ اللہ کا ذکر, اللہ کو یاد کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کو یاد کیوں کرنا ہے, اللہ کا ذکر کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ میرا اللہ کا فرمان ہے, اے ایمان والو اللہ کو بہت یاد کرو, اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرو. اللہ کو یاد کرنا ہے, اور اگر ہم نے اللہ کو یاد کیا تو ہمارا اللہ ہمیں یاد کرے گا, ہمارا اللہ ہمیں یاد کرے گا, ہمارا اللہ تذکرہ کریں گے, ہمارا ذکر کریں گے. کتنی بڑی سعادت کی بات ہو جائے گی. ہم جیسے نااہلوں کو اتنا زبردست اللہ یاد کرے, اللہ تذکرہ کرے. اب ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ یاد کریں گے بس, اللہ ہمارا تذکرہ کریں گے. نہیں میرے بھائیو, اللہ کا ہمارا تذکرہ کرنا, اللہ ہمارا نام لیوے, یعنی یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے, بہت بڑی کامیابی کی بات ہے. اللہ ہمیں کامیاب کرنا چاہتے ہیں, اللہ جس کو بھی کامیاب کرنا چاہتے ہیں, جس کو نوازنا چاہتے ہیں, جنت کو جس کو جنت کا حقدار بنانا چاہتے ہیں, اللہ اس کو یاد کرتے ہیں. اور پھر اللہ اسی کو جو ہے اللہ کے یاد کرنے کی توفیق عطا فرماتے ہیں. اللہ کو یاد کرنا یہ ہمارا ہمیشہ کا جو ہے مشغلہ ہو. ایک اللہ نے ہمارے ذمے کام رکھا ہے کہ اللہ کو یاد کرنا. اللہ کو یاد کرنا کیا ہے بھائی؟ یہ ہمارا کام ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہمیں ایک کام دیا گیا, ایک ذمہ داری دی گئی, ایک ڈیوٹی سنبھالنے کو کہا ہے کہ تمہیں اللہ کو یاد کرنا ہے. اللہ کرے اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار اللہ کو یاد کرنے کی سعادت نصیب فرمائے, توفیق عطا فرمائے. جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ فوری طور پر دنیا میں اس کو تین انعامات عطا فرماتا ہے, تین انعامات عطا فرماتا ہے. جو اللہ کا کثرت سے ذکر کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قوت ارادی عطا فرماتا ہے. قوت ارادی, قوت ارادی کا معنی یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جو ہے ایسا مضبوط دل عطا فرماتے ہیں کہ جس چیز کا ارادہ کرتا ہے وہ کر گزرتا ہے,
उसको अंजाम तक पहुंचाता है। मिसाल के तौर पर उसने सोचा कि आज तो मुझे सलातुत तस्बीह पढ़नी है, सलातुत तस्बीह पढ़नी है। अब शैतान आ गया, नफ्स आ गया, अरे यार उसमें तो आधा घंटा चला जाएगा, मुश्किल से वक्त आराम का था, अब उसमें मशगूल हो जाएगा तो आराम में खलल पड़ जाएगा, या कि दूसरे तकाजे सामने आ जाएंगे। हाँ, ज़िक्र को कसरत से करने वाला है। अब उसने इरादा कर लिया कि मुझे जो है सलातुस तस्बीह पढ़नी है। अल्लाह तबारक व ताला उसके इरादे में इतनी मजबूती अता फरमाते कि वो कर गुज़रता है, सलातुस तस्बीह पढ़ के रहता है ना। इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ, तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए। हमारा हाल ये है, हम जो है नेकी का इरादा करते हैं, आज से मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूँगा, लेकिन इरादा टूट जाता है। आज से मैं कारोबार में कभी किसी के साथ धोखा का मामला नहीं करूँगा, लेकिन ज़रा सा कुछ फ़ायदा नफ़ा ज़्यादा नज़र आता है तो हम इस इरादे को तोड़ देते हैं। आज से जो है मैं अपनी बीवी के साथ बहुत ही ज़्यादा शफ़क़त का मामला करूँगा, लेकिन ज़्यादती वाला मामला हो जाता है। आज से मैं कुरान करीम रोज़ाना एक पारा पढ़ूंगा, अमल नहीं हो पाता। हमारे इरादे में जमाव नहीं है, हमारे इरादे में मजबूती नहीं है। उसका एक सबब और एक वजह यह है कि हम अल्लाह का ज़िक्र कसरत से नहीं करते, अल्लाह का ज़िक्र कसरत से नहीं करते। दूसरा फौरी इनाम अल्लाह तबारक व ताला ये अता फरमाते हैं कि हमारी तवज्जो मरकूज़ हो जाती है। अभी इसका फ़ायदा ये हुआ कि हमारी तवज्जो एक जगह मरकूज़ हो गई, यानी तशवीश में नहीं रहता, मुज़ब्ज़ब नहीं रहता, उसकी सोच एक चीज़ पर जो है मरकूज़ हो जाती है कि भाई ये सच, ये करना है, ये सही है। अब बार बार जो है तवज्जो को बदलना, कभी के चलो ये कर लो, कभी के वो कर लो, कभी के इसको अंजाम देना चाहिए, कभी ये अच्छा रहेगा, कभी वो अच्छा रहेगा, और इसी सोच में ज़िंदगी गुजर जाती है और कहीं भी जो अपना जो है मकाम हासिल नहीं कर पाता, मकाम हासिल नहीं कर पाता, किसी भी चीज़ में जजमेंट ले ही नहीं पाता। अब जो यार मैं क्या करूँ, परेशान हो गया, पता नहीं ये करूँ या वो करूँ, किसी चीज़ में जजमेंट ले ही नहीं पाता। अरे भाई अल्लाह के ज़िक्र को कसरत से शुरू कर दो, अल्लाह तबारक व ताला जजमेंट हमारा जो पक्का कर देंगे। ये मेरी बात नहीं, अल्लाह के वलियों की बात है। अल्लाह वालों ने बड़े तजर्बात के साथ इस चीज़ों को हासिल किया है। और तीसरी चीज़, अल्लाह तबारक व ताला कसरत ज़िक्र की बिना पर सब्र और हिल्म अता फरमाते हैं। सब्र और हिल्म बहुत बड़ी चीज़ है। किसी को सब्र की तौफीक मिल गई तो अल्लाह उसके साथ में हो गया, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ हैं। और अगर अल्लाह तबारक व ताला ने सिफत हिल्म से भी नवाज लिया, ओहो अल्लाह की ज़ात से मुत्तसिफ हो रहा है, अल्लाह हलीम है। एक मरतबा वाक़िया लिखा है कि हज़रत मौलाना मोहम्मद अली हुजवीरी रहमतुल्लाह अलैह एक कश्ती में सवार थे। अब जो है तेज़ो तुंद हवा चल रही थी, हज़रत ने अपनी टोपी जो है जेब में रख दी, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी टोपी उड़ जाए हवा की वजह से। अब कश्ती में सवार दूसरे बच्चे भी थे, दूसरी फैमिलियाँ भी थी, उनके साथ बच्चे भी थे। अब बच्चे तो जाहिर बात है शरारती हुआ करते हैं, बच्चे जो है ज़रूर शरारत करेंगे, मस्तियाँ ज़रूर करेंगे। हम बचपन से बच्चों को वली बनाने की फ़िक्र ना करें, बच्चों को बचपन से बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन ना सिखाएं, बच्चों को उनके ज़हनियत के एतबार से उनको मस्तियाँ करने देवे, हाँ किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे, उसका खास ख्याल रखा जाए। अब बच्चा एक आया और हज़रत हुजवीरी रहमतुल्लाह अलैह के सर पर जो है हाथ मलने लगा, उसको बड़ा अच्छा लगा, क्या हलक किया हुआ है, टकला किया, बड़ा नरम नरम अच्छा लग रहा था।
अब जो अपने ग्रुप के पास पहुंचा कि यहाँ एक मस्त मज़ा की चीज़ है कि चलो ले चलता हूँ, देखो कैसा मज़ा आता है। और वो अल्लाह वाले अल्लाह की याद में मशगूल है, अल्लाह की याद में मशगूल है। अब जो है एक बच्चा आ रहा है, सर पर हाथ फिर कर जा रहा है, दूसरा आ रहा है, तीसरा आ रहा है, एक शरीरों का सरदार बच्चा पहुंच गया। उसने पहले तो अच्छी तरह हाथ मसला, हाथ मतलब, उसके बाद टपके लगाना शुरू कर दिया कि देखते आवाज़ कैसी आती है। अब जो एक ने थप्पड़ रसीद किया, टपली मारी, तो दूसरा भी आके टपली मार रहा है, तीसरा भी टपली मार रहा है, और जाहिल लोग बैठे हुए थे वो तमाशा बनाकर हंस रहे थे। वल्लाह रब्बुल इज्जत जलाल में आ गए, वल्लाह वाले तो अल्लाह की याद में मशगूल है, अल्लाह को जलाल आ गया, अल्लाह ने इल्हाम भेजा। आप कहो तो कश्ती को उलट दूँ, कश्ती को पलट दें मैं, फौरन अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो गए। ऐ अल्लाह, आप जो है उलटने पर कादिर हैं, आज पलट आप पलट भी सकते हैं। अल्लाह क्या ही अच्छा हो जाए कि उनके दिल पलट जाए, क्या ही अच्छा हो जाए उनके दिल पलट जाए। अल्लाह तुझे पलटना ही है तो उनके दिल पलट दें कि वो सही रहबरी उनको हासिल हो जाए, सही आपका लगाव हासिल हो जाए, सही आपसे मोहब्बत हो जाए। देखते लोगों पर अजीब सी कैफियत तारी हो गई, इस्तिगफार करने लगे, माफ़ी मांगने लगे, और नमाज का वक्त होने लगा कि चलो भाई नमाज़ पढ़े नमाज़ पढ़ें। अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तुमने उनके दिलों की काया पलट दी। यह है सब्र का सिला, सब्र का बदला। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्त बुजुर्गों, अल्लाह को याद बहुत करना है, ऐसा याद करना है, ऐसा याद करना है जैसे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अल्लाह ताला को याद करते थे। रिजालुल्लातुलहीम तिजारतुम वला बैउन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह को याद करने में कोई चीज़ उनके लिए हाइल नहीं बनती थी, कोई चीज़ रुकावट नहीं बनती थी, चाहे खुशी का मौका हो, गमी का मौका हो, तिजारत में हो, घर में हो, कहीं भी हो, अल्लाह को याद करने में मशगूल रहते थे। अल्लाह करे, अल्लाह करे वो दिल हमें नसीब हो जाए कि हर वक्त अल्लाह की याद में मशगूल रहे। सुबह शाम हमारा जो है अल्लाह की तरफ ताल्लुक बढ़ा हुआ होना चाहिए, अल्लाह की याद हर वक्त दिल में रहनी चाहिए। उसके लिए मश्क करनी पड़ेगी, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बार बार अल्लाह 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 करना पड़ेगा। इतना अल्लाह अल्लाह करो, इतना अल्लाह अल्लाह करो कि अल्लाह जो हमारी ज़ुबान पर है वो दिल में उतर जाए, अल्लाह दिल में उतर जाए। उसके लिए जो है हमारे हजरत ने जो है 12 तस्बीहात का विरद बतलाया है कि आदत पढ़ने के लिए जो है एक ख़ास वक्त में 12 तस्बीह पढ़नी है, फिर सुबह शाम की तस्बीह तो है ही, उसके अलावा ये 12 तस्बीहात हैं। 12 तस्बीहात जो है उनमें सबसे पहली 2 तस्बीह जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह की है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद मगर अल्लाह। दुनिया बेकार है, दुनिया धोखा है, दुनिया बर्बाद करने वाली चीज़ है, दुनिया की मोहब्बत नहीं चाहिए, अल्लाह आपकी मोहब्बत चाहिए। अल्लाह दुनिया की मोहब्बत को पसे पुश्त डालता हूँ, दुनिया की मोहब्बत को पीछे डालता हूँ, आपकी मोहब्बत मेरे दिल में आ जाए इस्तेहज़ार के साथ, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया को पीछे मेरा अल्लाह अंदर आ जाए। और दूसरा हजरत ने जो है कल ये बताया था कि इस तरह भी कर सकते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दिल गंदा हो चुका है, पलीद हो चुका है, उसमें जंग लग गया है, अल्लाह दिल के जंग को मैं ख़त्म करता हूँ, पीछे डालता हूँ, दिल के जंग को ख़त्म करता हूँ, पीछे डालता हूँ, अल्लाह मेरे दिल को मुनव्वर कर दे, अल्लाह मेरे दिल को नूरानी कर दे, इस तरह भी इस्तेज़ार कर सकते हैं। 2 तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और जब 10-15 मरतबा ला इलाहा कहा जाए उसके बाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये 2 तस्बीह हो गई, उसके बाद 4 तस्बीह इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह, फिर उसके बाद 6 तस्बीह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह, फिर आखिरी तस्बीह जो है ये बड़ी अहम तस्बीह है। आखिरी तस्बीह में जो हम ये करते हैं कि जो है अल्लाह, थोड़ा सा जो है सांस को लंबा करके पढ़ते हैं, लेकिन उसका इस्तेज़ार इस तरह करना है कि जैसे एक बच्चा जो है उसके माँ ने उसको पीटा, अब ये बच्चा माँ को मना रहा है क्योंकि माँ की ममता के अलावा तो उसके लिए कोई है ही नहीं। अब माँ के पास आकर अम्मा अम्मा
अम्मा अम्मा बेटा क्या चाहिए, क्यों भी अम्मा अम्मा करता है, अम्मा मुझको माफ़ कर दो, अम्मा मैंने आपको तकलीफ़ पहुँचाई, अम्मा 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 को प्यार आ जाता, चल बेटा मैंने तुझे माफ़ कर दिया, अब आइंदा कभी ऐसी गलती मत करना। ऐसे ही अल्लाह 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 ओह अल्लाह ओह अल्लाह, अंदर ये महसूस करो मेरा अल्लाह पूछ रहा है मेरे बंदे क्या है, तो क्यों चिल्ला रहा है, क्यों आवाज़ दे रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मेरा अल्लाह मुझे कुछ नहीं चाहिए, तेरी मोहब्बत चाहिए, अंदर ही अंदर इस तरह इस्तिज़ार, अल्लाह आपकी मोहब्बत चाहिए, अल्लाह आपकी मोहब्बत दे दो, आपकी जो है आपकी लिका का शौक़ दे दो, आपका इस्तिज़ार दे दो, आपका लगाव दे दो, आपका क़ुर्ब दे दो, आपका इस्तिज़ार दे दो, अंदर ही अंदर अल्लाह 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 को मेरे बंदे क्या है, तो क्या चाहता है, अल्लाह आपका प्यार चाहिए, आपकी मोहब्बत चाहिए, आपसे आपका दिल, आपसे दिल लगना चाहता हूँ कि मेरा दिल आपसे लग जाए, इस तरह इस इज़हार के साथ, ऐसा अल्लाह अल्लाह करे कि अल्लाह को रहम आ जाए और अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दे, अल्लाह की मोहब्बत मिल गई तो हमारा बेड़ा पार, अल्लाह की मोहब्बत मिल गई तो हमारा बेड़ा पार, वरना भाई जो है अल्लाह की मोहब्बत अगर हासिल ना कर पाए तो दुनिया भी हमारे लिए अज़ाब है, आखिरत भी अज़ाब है हमारे, तो अल्लाह की मोहब्बत को लेने के लिए हम यहाँ पर आए, तो खूब अल्लाह ताला से जो है ऐसा अल्लाह का जिक्र करें कि अल्लाह को रहम आ जाए और अल्लाह अपनी मोहब्बत हमें अता फरमा दें। अच्छा, अल्लाह का जिक्र करने से पहले हम जो है चार जानू बैठ सकते हैं, चार जानू बैठ जाए, खुशबू वगैरह इस्तेमाल कर ले, और फिर जो है अपनी आँखों को बंद कर दें, दिल की आँखों को खोल दें, और हम जिक्र कर रहे हैं, महसूस करें कि जो है अल्लाह की जितनी मखलूक़ात है सारी की सारी जिक्र कर रही है, तमाम मखलूक़ात अल्लाह की जिक्र अल्लाह का जिक्र कर रही हैं, और फिर जो है जिक्र करने से पहले तीन या पांच मरतबा इस्तिगफार पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, उसके बाद जो है दुरूद शरीफ इस्तिगफार पढ़ें, और फिर ख़ास जिक्र के बाद अल्लाह ताला से उसकी मोहब्बत मांगें, दिल को रोशन करना अल्लाह से मांगे कि अल्लाह मेरे दिल को नूरानी कर दें, मेरे दिल को मुनव्वर कर दें, मेरे दिल से जंग को ख़त्म फरमा दें, मेरे दिल में आपकी मोहब्बत दाखिल फरमा दें, इस तरह अल्लाह ताला से ख़ास दुआ मांगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें मौत तक अल्लाह का जिक्र करने की तौफीक अता फरमाएं, ऐसा नहीं कि हम खान क्या में आए और यहाँ पर बैठे और जिक्र कर लिया बात ख़त्म हो गई, नहीं भाई, उसको तो हमें जो है ज़िंदगी के लिए मामूल बना लेना है, जिस वे लायनफक बना लेना है कि मेरी ज़िंदगी का हर दिन अल्लाह के जिक्र के साथ गुजरे, मेरे ज़िंदगी का हर दिन अल्लाह के साथ अल्लाह के जिक्र के साथ गुजरे, मैं बैठा हूँ मेरी ज़ुबान पर अल्लाह का जिक्र हो, मैं चल रहा हूँ अल्लाह का जिक्र हो, मैं जो है कारोबार में मशगूल हूँ अल्लाह का जिक्र हो, अपने घर वालों के साथ रह रहा हूँ अल्लाह का जिक्र, अल्लाह करे वो कैफियत हम तमाम को हासिल हो जाए, तो इस तरह सारे साथी जिक्र करेंगे ना इंशाल्लाह, अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए।